सोने की चिड़िया। एक बार एक जंगल में एक सुंदर सुनहरी चिड़िया रहती थी। वह मधुर गीत गाती थी। जब वह गाती थी तो उसकी खुली चोंच से चमकीले मोती गिरते थे। एक बार एक पक्षी पकड़ने वाले ने जंगल में अपना जाल फैलाया। बेचारी सुनहरी चिड़िया उसमें फंस गई। पक्षी पकड़ने वाला चिड़िया को घर ले गया और